मयंक जी आपके लिए बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा खूबसूरत सा रिंगटोन है, जरा ध्यान से सुनिएगा। किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो वीडियो के नीचे अपना नाम लिखकर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। मयंक जी आप कहाँ हैं? आपका फ़ोन बज रहा है, जल्दी से फ़ोन रिसीव कीजिए और हमसे बात कीजिए, बहुत ही ज़रूरी बात करनी है आपसे। मिस्टर मयंक, मयंक जी जल्दी से उठाइए, आपसे बात करनी है, बहुत ज़रूरी कॉल है, प्लीज़ पिक अप द कॉल।